क्या आप तस्वर कर सकते हैं एक ऐसी दुनिया का जहां बिजली के तार बिल और पावर स्टेशन सब खत्म हो जाएं जहां जमीन और फजा खुद तवानाई पैदा करें और इंसान सिर्फ एक एंटेना लगाकर मुफ्त बिजली हासिल करे ये खाब एक इंसान ने देखा था ऐसा शख्स जिसे लोग आज इलेक्ट्रिसिटी का जादूगर कहते हैं उसका नाम था निकोला टेस्ला लेकिन इस ख्वाब ने न सिर्फ साइंस बल्कि ताकत के ऐवानों को भी हला कर रख दिया और फिर वो ख्वाब हमेशा के लिए दफन कर दिया गया निकोला टेस्ला 1856 में क्रोशिया में पैदा हुआ बचपन ही से उसे बिजली और कायनात के असूलों से गैर मामूली दिलचस्पी थी कहा जाता है कि वो रात के अंधेरे में आसमान की चमकती बिजली को दुनिया की जबान में बदलने का ख्वाब देखता था जब वो अमरीका आया तो उसने थॉमस एडिसन के साथ काम शुरू किया मगर जल्द ही दोनों के नजरिए टकरा गए एडिसन चाहता था बिजली बेची जाए और टेस्ला चाहता था बिजली सबके लिए हो। 1901 में लॉन्ग आइलैंड पर एक अजब तामीर शुरू हुई एक एक फुट ऊंचा धाती टावर जिसके नीचे जमीन में गहरे तांबे के रॉड दबाए जा रहे थे उसे कहा गया वार्डन्स लाइफ टावर टेस्ला का ख्वाब था दुनिया को वायरलेस बिजली देना वो कहता था जमीन खुद एक जिंदा कंडक्टर है अगर हम सही फ्रीक्वेंसी पर उसे चार्ज करें तो पूरी दुनिया रोशनी में नहा जाएगी टेस्ला समझता था कि जमीन एक बड़ी बैटरी की तरह है इसका ऊपरी हिस्सा मुस्बत और अंदरूनी हिस्सा मनफी है अगर इन दोनों हिस्सों में तोजन पैदा किया जाए तो बिजली खुद बहने लगती है इसने टावर के नीचे कुपर रोड्स को जमीन में दफन किया और ऊपर एक बड़ा गुम्बद लगाया जो आसमान से स्टैटिक चार्ज जमा करता था यह निजाम जमीन के अंदर बिजली की लहरें भेजता जो हजारों मील दूर तक पहुंच सकती थी बिल्कुल रेडियो सिग्नल्स की तरह मगर बिजली के साथ शुरू में टेस्ला को एक ताकतवर सरमाएार जीपी मॉर्गन ने फंड दिया मगर मॉर्गन ने यह सोचकर सरमाया लगाया कि शायद टेस्ला इससे वायरलेस कम्युनिकेशन ईजाद करेगा यानी रेडियो जिसे बेचा जा सके मगर जब उसे पता चला कि टेस्ला तो फ्री एनर्जी फॉर एवरीवन देने का मंसूबा बना रहा है तो उसने गुस्से में फंड बंद कर दिया मॉर्गन के अल्फाज तारीख में दर्ज हैं अगर लोग मुफ्त तवानाई हासिल करेंगे तो मैं मुनाफा कैसे कमाऊंगा यही वो लम्हा था जब टेस्ला का खाब दुश्मन बन गया ताकत के उन लोगों के लिए जो दुनिया पर कब्जा रखने के आदि थे फंडिंग रुक गई कारकुन चले गए तावर अधूरा रह गया 1917 में हुकूमत ने उसे नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट कहकर गिरा दिया ऑफिशियल वजह जंग के दौरान दुश्मन को रेडियो सिग्नल रोकने के लिए मगर कुछ मौरख कहते हैं कि असल वजह थी खौफ क्योंकि अगर टेस्ला कामयाब हो जाता तो तेल कोयला बिजली के कारखाने सब बेकार हो जाते दुनिया की ताकत के सुतून गिर जाते इसके बाद टेस्ला तन्हाई का शिकार हो गया अखबारों ने उसे पागल साइंसदान कहना शुरू कर दिया लेकिन वो जानता था कि उसने कुछ ऐसा देखा है जो दुनिया अभी समझ नहीं सकती 1930 की दिहाई में उसने एक इंटरव्यू में कहा मैंने तवानाई के बहाव का राज जान लिया है एक दिन लोग समझेंगे कि कायनात में हर चीज वाइब्रेशन से जुड़ी है मगर दुनिया ने उस पर यकीन नहीं किया और जब उन्नीस में वो अकेला एक होटल के कमरे में मरा एफ ने उसके कमरे से तमाम दस्तावेजात और डायरी जब्त कर ली आज तक वो पेपर्स सरकारी फाइलों में बंद हैं कुछ रिसर्चर्स कहते हैं कि टेस्ला के वायरलेस पावर के नजरियात बाद में खुफिया प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल हुए जैसे हार्प रेडार और वायरलेस ट्रांसमिशन एक्सपेरिमेंट्स ये भी कहा जाता है कि इसके टावर से इतनी ताकत निकलती थी कि करीबी इलाकों में लैम्प्स खुद बखुद जलोकते थे बगैर किसी तार के अगर ये हकीकत है तो शायद टेस्ला वो कर चुका था जो आज के साइंसदान अभी तक करने की कोशिश कर रहे हैं निकोला टेस्ला का नाम आज जदीद टेक्नोलॉजी में जिंदा है मगर इसका ख्वाब फ्री पावर फॉर ऑल अब भी एक खामोश सवाल है दुनिया ने इसके नजरियात को भुला दिया लेकिन आज भी इसकी बातें नए मौजूदों के लिए एक मशल राह हैं वो कहा करता था अगर तुम कायनात के राज समझना चाहते हो तो फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन को समझो शायद एक दिन इंसान दोबारा टेस्ला के इस नजरिए को जिंदा करे शायद किसी और जमाने में किसी और जगह से कोई नया टावर जमीन से आसमान तक रोशनी ले जाए तब दुनिया समझेगी कि इल्म छुपाने से नहीं बांटने से ताकतवर होता है आप देख रहे थे द नॉलेज वॉल्ट जहां हम हर भूली हुई ईजाद के पीछे छुपा सच तलाश करते हैं सब्सक्राइब करें क्योंकि अगला राज शायद सबसे बड़ा हो